यदि आपको सर्दी खांसी और बुखार की समस्या हो, बार बार आपको कोल्ड हो रहा हो, तो आप नेचुरल तरीके से घर पे इसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए 1 चम्मच हनी में 1 चम्मच तुलसी का रस और 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चुटकी हल्दी का पाउडर मिलाकर इसे दिन में 3 बार आप यूज़ करिए। 2 से 3 बार यूज़ करने के बाद बुखार धीरे धीरे उतर जाएगा और 2 से 3 दिन में सर्दी खांसी भी ठीक हो जाएगा।